एक बार गोलू स्कूल में लेट पहुंचा। टीचर ने पूछा, गोलू तुम लेट क्यों आए हो? सभी बच्चे स्कूल में टाइम पर आ गए, तुम भी टाइम पर आया करो और सुबह जल्दी उठा करो। गोलू ने कहा, सर मैं सुबह जल्दी ही उठता हूँ, लेकिन जब मैं स्कूल आने के लिए बस स्टॉप पर खड़ा था तब एक बूढ़े आदमी के 100 रुपए गिर गए थे। टीचर ने कहा, अच्छा तुम उस बूढ़े आदमी की मदद कर रहे थे, 100 रुपए ढूंढने में इसलिए लेट हो गए। चलो कोई बात नहीं, अच्छा काम किया उस बूढ़े आदमी की मदद करके। गोलू बोला, नहीं सर, मैंने उस बूढ़े आदमी के पैसे ढूंढने में मदद नहीं की। टीचर ने पूछा, तो फिर तुम क्या कर रहे थे वहाँ पर? गोलू बोला, सर जब मैं उस बूढ़े आदमी के पास खड़ा था तब वो बूढ़ा आदमी अपनी जेब